तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका वीडियो में। और आज हम आपको दिखाने वाले हैं सबसे टॉप सेलिंग बजट के पीसीज, जो है अपना राइजन का सबसे ज़्यादा बिकने वाला इस बजट का जो पीसी है। और वो प्रोसेसर भी दिखाता हूँ जो सबसे ज़्यादा बिकता है। आइए, तो ये है अपना राइजन 550-600G का प्रोसेसर, 6 कोर 12 थ्रेड का, गेमिंग एडिटिंग बहुत आराम से और बहुत अच्छे लेवल पे अगर आप स्टार्टर हैं तो आप इस प्रोसेसर को ज़रूर लीजिए, इससे स्टार्ट कीजिए और बहुत अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको B450 मदरबोर्ड, 512 GB की स्टोरेज जिसमें आप अपनी गेम्स और वीडियोस फोटो सब स्टोर कर सकते हैं, 8 GB की रैम, 450 वॉट्स की सप्लाई और गेमिंग लुक के लिए ये RGB कैबिनेट मिलने वाला है आपको सिर्फ और सिर्फ 23,500 रुपीज़ में। 23,500, 23,500। और लेने के लिए आपको पता है ना कहाँ है, डिस्क्रिप्शन में नंबर एड्रेस दोनों दिया गया है। हमें कॉल भी कीजिए, हमारे पास विजिट भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप करके अपना ऑर्डर भी प्लेस करके ऑल ओवर इंडिया शिपिंग भी करा सकते हैं। थैंक यू।